Good morning, 11th commerce students. Hello, hope you are fine and safe at home and taking care of yourself and trying to study economics, which is a very interesting subject. Till now, what we have learned in this chapter, the chapter number 2, part 1, was price and value. What is price? Price is which is something having a particular currency which is attached with a particular product. Book is of 50 rupees or a car is of 5 lakh rupees. And value. Value are two types, right? Use value and exchange value. If the use value is high, then not necessarily that the exchange value is high. But if the exchange value is high, it is sure that the use value is high. Examples of use value where there is no exchange value, air and sunlight, and the exchange value high, but the use value is also high. Because when the exchange value is high, use value by default is definitely high. So, right, in that the examples are diamond jewelry, cars, ACs, all things are very necessary and have exchange value and their use value is also high. And one thing more, in the exchange value, if it is high, the demand is also high, but the supply is not being kept into consideration, right? So they are trying to match up with the supply and demand, which we will learn in the third and fourth chapter. But try to understand one thing, which is very clear. Use value more, not necessary that high exchange value, but high exchange value, surely that is high use value, right? So we go ahead with the chapter, fundamentals, concepts and terminologies, chapter number 2, economics. Part 2. Now we learn about the goods and services. Goods kya hote? Goods yani kuch bhi ho sakta hai. Choti si pen ho sakti hai. Right? Bada cupboard ho sakta hai. Badi machine ho sakti hai. Bulb ho sakta hai. AC ho sakta hai. TV ho sakta hai. Fridge ho sakta hai. Bahut sari cheeze hoti hai jo goods and services mein aati hai. Goods mein aati hai. Sorry. Services mein banking, transportation, insurance, फिर आपका वेयर हाउसिंग, ये सब सर्विसेज में आता है, राइट? उसको आप बीए में पढ़ चुके हो कि व्हाट आर सर्विसेज, तो वही सर्विसेज की यहां पे बात हो रही है, गुड्स एंड सर्विसेज, राइट? तो गुड्स वो है जिन्हें हम देख सकते हैं और छू सकते हैं, दैट इज टेंजिबल, राइट? टेंजिबल, जिसको छुआ जा सकता है और जो है आप उसको अच्छी तरह फिजिकली यूज कर सकते हो, राइट? फिजिकली आप उसको यूज कर सकते हो. और इनटेंजिबल यानी जिसको देखा नहीं जा सकता, जिसको देखा नहीं जा सकता, सिर्फ और सिर्फ महसूस किया जा सकता है, वो है सर्विसेज. आप ट्रांसपोर्टेशन है, फिर बैंकिंग है, इंश्योरेंस है, ये सब की सर्विसेज लेते हो, आप उसको छू नहीं सकते, आप सिर्फ उसका जो है सर्विस का पर्टिकुलर मापदंड कर सकते हो कि ये अच्छी सर्विस है, ये बुरी सर्विस है, ये बढ़िया सर्विस है, इस तरह से आप उसको रेटिंग करते हो, राइट? और गुड्स में कैसे है, आपको पता चलता है ना, ये टिकाऊ है, ये बढ़िया है, ये अच्छा नहीं है, ये खराब है. क्यों? क्योंकि आप उसको फिजिकली देख सकते हो, छू सकते हो, और आपको पता है कि भाई ये पर्टिकुलर गुड इस चीज का बना हुआ है तो ये अच्छा ही है, ये प्रोडक्ट इसकी बनी हुई है तो ये बढ़िया है. इसीलिए उसको टेंजिबल और इनटेंजिबल बोला जाता है. गुड्स को मेजर किया जा सकता है. गुड्स को मेजर यानी आपके पास अगर आप पोटैटो खरीदने गए हो तो आपको पता है 2 किलो 3 किलो 5 किलो. पर बैंकिंग सर्विस को मेजर कर सकते हो? नहीं कर सकते हो. वेयर हाउसिंग को मेजर कर सकते हो? नहीं कर सकते हो, राइट? तो मेजर किया जा सकता है और सर्विसेज को मेजर नहीं किया जा सकता. यस, सर्विसेज को रेट किया जा सकता है, राइट? रेटिंग सर्विसेज का आराम से कर सकते हैं, राइट? एग्जाम्पल क्या है टेंजिबल गुड्स का? बुक है. उसके बाद और क्या है? बॉक्स है. फिर स्टडी टेबल है, राइट? स्टडी टेबल है. बहुत सारे एग्जांपल्स है. इधर अगर सर्विसेज की बात करें, एजुकेशन है, उसके बाद क्या है? बैंकिंग है, उसके बाद इंश्योरेंस है, ये सब सर्विसेज है, राइट? तो आज आपको पता चल गया, एक बार और देख लेते हैं. जो गुड्स होते हैं वो टेंजिबल होते हैं, जिसको फिजिकली आप टच कर सकते हो और फील कर सकते हो, इसे टेंजिबल बोला जाता है. सर्विसेज इनटेंजिबल है, जिसको सिर्फ महसूस किया जा सकता है और उसको आप फील कर सकते हो. मेजर्ड मींस कार्डिनली मेजर किया जा सकता है. जैसे आपके पास पेंसिल्स है तो 1 2 3 4 5 6 7 ऐसे आप मेजर कर सकते हो, केजी में, लीटर्स में, जो भी ऐसा यूनिट है उस हिसाब से आप फिजिकल गुड्स को मेजर कर सकते हो. और
इनटेंजिबल कैन नॉट बी मेजर्ड, मेजर नहीं किया जा सकता है। कोई भी बैंकिंग की सर्विस हो, किसी चीज की भी सर्विस हो, वो मेजर नहीं की जा सकती, सिर्फ और सिर्फ उसको देखा जा सकता है और महसूस किया जा सकता है। एग्जाम्पल बुक, बॉक्स, स्टडी टेबल, बहुत सारे एग्जाम्पल्स है। एग्जाम्पल एजुकेशन, बैंकिंग, इंश्योरेंस, बहुत बढ़िया तरीके से ये जो इंट्रोडक्शन था। अब टाइप्स ऑफ गुड्स है कौन कौन से, फिजिकल गुड्स एंड इंटेंजिबल गुड्स, नॉन इकोनॉमिक गुड्स एंड इकोनॉमिक गुड्स, राइट, नॉन इकोनॉमिक एंड इकोनॉमिक गुड्स। उसके बाद क्या है, तीसरे है ड्यूरेबल गुड्स एंड पेरिशेबल गुड्स, प्राइवेट गुड्स एंड पब्लिक गुड्स, एंड कंज्यूमर गुड्स एंड प्रोड्यूसर गुड्स। अब हम एक एक करके इसको समझने की कोशिश करते हैं। फिजिकल गुड्स एंड इंटेंजिबल गुड्स। फिजिकल गुड्स मीन्स द गुड्स विच कैन बी हैंडल्ड एंड वी कैन यूज इट फिजिकली, उसको फिजिकली यूज कर सकते हैं, उन्हें फिजिकल गुड्स बोला जाता है। आप रोजमर्रा उसकी जिंदगी की बात सोच लो कि भाई मोबाइल है, एसी है, टीवी है, लाइट है, फ्रिज है, कार है, स्कूटर है, ये सब क्या है, फिजिकल गुड्स है। एक फॉर्म है उसका, इसका शेप है, उसका वजन है, ये सब चीजें है, यानी उसको आप अच्छी तरह फिजिकली उठा के यूज कर सकते हो। बहुत सारे ऐसे गुड्स होते हैं, राइट। सर्विसेज में जो चीजें यूज की जाती है वो भी एक तरह की गुड्स होती है, जैसे ट्रक, टेम्पो, राइट, ट्रेन, ये भी गुड्स है ना एक तरह के, क्योंकि वो फिजिकल है, राइट। एंड इंटेंजिबल गुड्स मीन्स दे आर टॉकिंग अबाउट द सर्विसेज। सर्विसेज कौन सी है, बैंकिंग, एजुकेशन, फिर आपका रेस्टोरेंट में खाना जाना, पिक्चर देखने जाना, ये सब इंटेंजिबल गुड्स है। इंटेंजिबल गुड्स मीन्स आपकी सर्विसेज। सर्विसेज आप बढ़िया तरीके से लेते हो, उसके पैसे देते हो, बैंकिंग में आप अकाउंट खोलते हो, ये सब चीजें करते हो, राइट। नॉन इकोनॉमिक एंड इकोनॉमिक गुड्स। नॉन इकोनॉमिक मीन्स जिसमें कोई पैसा नहीं देना पड़ता है, उसे नॉन इकोनॉमिक गुड्स बोला जाता है। और इकोनॉमिक गुड्स मीन्स जिसमें पैसे देने पड़ते हैं, राइट। नॉन इकोनॉमिक गुड्स में क्या क्या आते हैं, ऐसे गुड्स जिसमें कोई भी तरह का पैसा नहीं देना है, जैसे सनलाइट और एयर का एग्जांपल दिया, नॉन इकोनॉमिक गुड्स, आराम से आपको जो है इजीली अवेलेबल होते हैं सनलाइट और एयर, इसीलिए उसका कोई पैसा चुकाना नहीं पड़ता है। और इकोनॉमिक गुड्स लंबा लिस्ट है, राइट, लंबा लिस्ट है जिसमें बहुत सारे छोटे और बड़े गुड्स का शामिल है उसमें, राइट, जिसमें बॉक्स है, कबोर्ड है, टीवी है, फ्रिज है, एसी है, राइट, बड़ा सा मकान भी है, सब कुछ इकोनॉमिक गुड्स में आ जाता है, राइट। तो इकोनॉमिक एंड नॉन इकोनॉमिक गुड्स का फर्क क्या है, इकोनॉमिक जिसमें प्राइस पे करनी पड़ती है, नॉन इकोनॉमिक गुड्स मीन्स यू आर नॉट टू पे द प्राइस, स्टिल यू कैन यूज इट, राइट। ड्यूरेबल गुड्स एंड पेरिशेबल गुड्स। ड्यूरेबल यानी टिकाऊ, लंबे समय तक टिकता है, एक बार उपयोग करके उसको बार बार आप यूज कर सकते हो, उसे ड्यूरेबल गुड्स बोला जाता है, राइट। ड्यूरेबल मीन्स टिकाऊ, तो उसको उपयोग करने के बाद कभी खराब नहीं हो जाता है। ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कपबोर्ड है, टीवी है, फ्रिज है, चेयर है, ये सब चीजें आप जैसे मेंटेन करोगे, जिस तरह से उपयोग करोगे, उस तरह से वो टिकेगा। एंड पेरिशेबल गुड्स, जो एक बार या तो थोड़ी देर तक या तो थोड़े समय तक जो यूज करने के बाद खत्म हो जाते हैं, राइट। पेरिशेबल गुड्स में आते हैं फ्रूट्स है, वेजिटेबल्स है, ग्रेनरी है, राइट, ये सब चीजें पेरिशेबल में आती है। पर आज मॉडर्न टेक्नोलॉजी की वजह से जो पेरिशेबल गुड्स है वो उसकी अहमियत बढ़ गई है। अब फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और अनाज जो है वो स्टोर किया जाता है, किसमें स्टोर किया जाता है, कोल्ड स्टोरेज में। ये हम कहां पढ़े थे, चैप्टर नंबर 2 बिजनेस स्टडीज में, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कॉमर्स में, जिसमें वेयर हाउसिंग की बात हो रही है, राइट। वेयर हाउसिंग में अलग अलग तरीके से जो गोडाउन है, स्पेशल गोडाउन, आप याद करिए, स्पेशल गोडाउन हम पढ़े थे, वो स्पेशल गोडाउन की वजह से, वो स्पेशल सर्विसेज की वजह से जो है आपके पेरिशेबल गुड्स फ्यूचर नीड के लिए उपयोग करे जा सकते हैं, बहुत बढ़िया तरीके से उसको उपयोग किया जाता है, तो अब उसका पेरिशेबल गुड्स का क्राइटेरिया नहीं आता है, राइट। तो उसमें एग्जाम्पल आपको मैंने दिए, राइट, प्राइवेट गुड्स एंड पब्लिक गुड्स। नाम से ही पता चलता है, प्राइवेट गुड्स मीन्स किसी इंडिविजुअल की मालिकी है और उसका कोई भी डिसीजन वो ही मालिक लेता है, राइट, उसका उपयोग हो, किस तरह से उसको चेंज करना है, सब तरीके का डिसीजन वो ही लेता है। एक घर है, एक बंदे का है, उसमें क्या करवाना क्या नहीं करवाना, उसको तुड़वा के वापस बनवाना, पूरा डिसीजन उस बंदे के हाथ में होता है, कंप्लीटली प्राइवेट गुड, यानी उस बंदे की मालिकी, उसका उपयोग का डिसीजन उसका, और वो बढ़िया तरीके से उसको उपयोग कर सकता है।
पब्लिक गुड्स, यानी बहुत सारे लोग उसको उपयोग कर सकते हैं, उसे पब्लिक गुड्स बोला जाता है। इसमें ज्वाइंट कंजम्पशन होता है, लोग मिलके उसको मिल बांट के यूज करते हैं, राइट। जैसे कोऑपरेटिव सोसाइटी है, उसमें पब्लिक गार्डन है, राइट। पब्लिक गार्डन सब सोसाइटी के लोग जो जो मेंटेनेंस भरते हैं सब उस गार्डन का उपयोग करते हैं, राइट। और प्राइवेट गुड में सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि मैंने एक मोबाइल खरीद लिया, अच्छा वो मोबाइल मार्केट में दूसरा उस टाइप का मोबाइल मिलते हैं, पर उस वो ही पर्टिकुलर मोबाइल जो मैंने लिया उसकी मालिकी किसी और को नहीं मिल सकती, राइट। और पब्लिक गुड्स में क्या है, सब मिलके कंज्यूम कर सकते, अच्छी तरह से उपयोग कर सकते हैं, और ज्वाइंट कंजम्पशन होता है, साथ में मिलकर कंज्यूम करते हैं। फिर है कंज्यूमर गुड्स एंड प्रोड्यूसर गुड्स। कंज्यूमर गुड्स यानी फिनिश्ड गुड्स, फिनिश गुड्स यानी जो गुड्स खत्म हो गए वो नहीं, पर एंड कंज्यूमर गुड्स यानी जो कंप्लीटली बन चुके हैं, जैसे कॉटन में से कॉटन शर्ट बना है, जूट में से जूट बैग बना है, फिर दूसरा क्या एग्जांपल हो सकता है, आयरन में से जो है बढ़िया तरीके से ट्रेन्स बनती है, कार्स बनती है, तो ये सब फिनिश गुड्स है, यानी कंज्यूमर कस्टमर उसको उपयोग करता है, राइट। एंड कंज्यूमर उसका उपयोग करता है। और प्रोड्यूसर गुड्स क्या है, वो गुड्स जो इंटरमीडिएट गुड्स होते हैं, जैसे अभी मैंने आपको बताया कॉटन किसके लिए उपयोग होता है, कॉटन शर्ट बनाने के लिए, तो कॉटन प्रोड्यूसर गुड हुआ। जूट किसके लिए, जूट बैग बनाने के लिए, तो वो क्या हुआ, जूट बैग जो है कंज्यूमर गुड हुआ, पर जूट जो है वो प्रोड्यूसर गुड हुआ, क्योंकि वो एक रॉ मटेरियल है, राइट। फिर वायर में से क्या है, बहुत सारी चीजें बनती है, राइट। तो ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स है जो रॉ मटेरियल है जो प्रोड्यूसर गुड्स में आते हैं, और कंज्यूमर गुड्स यानी फाइनल गुड्स जो कंज्यूमर उपयोग करता है, राइट। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा, एक बार और रिविजन कर लेते हैं। गुड्स एंड सर्विसेज, गुड्स क्या है, टेंजिबल है, राइट, यानी उसको आप छू सकते हो और यूज कर सकते हो। इनटेंजिबल, यू कैन नॉट सी इट, यू कैन जस्ट फील इट, राइट। मेजर्ड 1, 2, 3, 4 केजी, लीटर्स, ग्राम्स, इस तरह से मेजर किया जा सकता है। नॉट मेजर्ड, सर्विसेज को मेजर नहीं किया जा सकता, सिर्फ और सिर्फ रेट किया जा सकता है। एग्जाम्पल बुक, बुक इज अ गुड, सो दैट कैन बी सीन, टच, राइट। एंड एजुकेशन, आप एजुकेशन लेते हो तो उसमें आपको नॉलेज मिलता है, नॉलेज की आपको क्यूरियोसिटी होती है, उस क्यूरियोसिटी को कौन पूरा कर सकता है, बुक पूरा कर सकती है, पर वो सर्विस आपको कौन देता है, टीचर देता है, एक काउंसलर दे सकता है। एग्जाम्पल बॉक्स, स्टडी टेबल भी है, बैंकिंग, इंश्योरेंस, ठीक है। उसके बाद है आपके टाइप्स ऑफ गुड्स, फिजिकल गुड्स यानी बल्ब, टीवी, फ्रिज, ये सब फिजिकल गुड्स में आते हैं। इंटेंजिबल में इलेक्ट्रिसिटी, वो एक सर्विस है, फिर आपका जो ट्रांसपोर्टेशन एक सर्विस है, पर टेम्पो या ट्रक फिजिकल गुड है, राइट। फिर आपका एसी जो है वो फिजिकल गुड है, उससे हवा जो आती है और इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होती है वो सर्विस है, तो इंटेंजिबल है। नॉन इकोनॉमिक यानी जिसमें पैसे नहीं देने पड़ते, एयर, सनलाइट, और वो एबंडेंट अवेलेबल है। इकोनॉमिक गुड्स यानी जिसमें पैसे देने पड़ते हैं, बहुत सारा लंबा लिस्ट है, टीवी, फ्रिज, ज्वेलरी, कार, एसी, सब कुछ है। ड्यूरेबल गुड्स एंड पेरिशेबल गुड्स, ड्यूरेबल जो टिकाऊ है, राइट, टिकाऊ गुड्स है, आपका मोबाइल है, आपका टीवी है, आपका फ्रिज है, लंबे समय तक टिकता है और बढ़िया तरीके से आप उसको उपयोग कर सकते हो। पेरिशेबल, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स जल्दी खराब हो जाते हैं, पर मॉडर्न टेक्नोलॉजी की वजह से ये पेरिशेबल गुड्स स्टोर किए जा सकते हैं और फ्यूचर नीड्स के लिए उपयोग किए जा सकते हैं। प्राइवेट गुड्स यानी एक ही बंदे की मालिकी, एक ही बंदे की मालिकी है और वो ही उपयोग कर सकता है, और वो गुड्स कोई और उपयोग नहीं कर सकता, जैसे घर है, बिस्किट का पैकेट हो या कुछ भी हो, तो उसकी ही मालिकी है और उसका उपयोग वो ही कर सकता है। पब्लिक गुड्स, कंजम्पशन जो होता है साथ में होता है, पब्लिक गार्डन है, पब्लिक टॉयलेट्स है, ये सब जो है पब्लिक गुड्स में आते हैं। कंज्यूमर गुड्स एंड प्रोड्यूसर गुड्स, कंज्यूमर में जूट, राइट, उसके बाद कॉटन, ये सब रॉ मटेरियल है, टायर, उसके बाद जो है स्पेयर पार्ट्स, ये सब कंज्यूमर गुड्स है। क्यों, क्योंकि सेकेंडरी इंडस्ट्री उसको मैन्युफैक्चर करने में उपयोग करती है, वो है प्रोड्यूसर गुड्स। और कंज्यूमर गुड्स क्या है, जो एंड कंज्यूमर यूज करता है, टीवी, एसी, फ्रिज, ये सब किसी चीजों में से बनता है, जो वो चीजों में से बनता है तो उसे प्रोड्यूसर गुड्स बोला जाता है, पर जो कंज्यूमर गुड्स है यानी एंड कंज्यूमर उसको यूज कर सकता है, मैं और आप यूज कर सकते हैं, पर इंडस्ट्रियलिस्ट या प्रोड्यूसर जिसको यूज करता है उसे प्रोड्यूसर गुड्स बोला जाता है।
राइट। तो यहां तक ये आपको टॉपिक समझ आ गया होगा, गुड्स एंड सर्विसेज, तरह तरह की गुड्स, फिजिकल गुड्स, इंटेंजिबल, नॉन इकोनॉमिक, इकोनॉमिक, ड्यूरेबल, पेरिशेबल, प्राइवेट गुड, पब्लिक गुड्स, कंज्यूमर गुड्स एंड प्रोड्यूसर गुड्स। तो आप इस टॉपिक को रिवाइज करें। इसके पहले हमने किया था प्राइस एंड वैल्यू, प्राइस एंड वैल्यू भी आपको समझ आ गया होगा, और टाइप्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेस, और ये भी समझने की आप कोशिश करिए। आगे दूसरा टॉपिक हम देखेंगे सेम चैप्टर में, पार्ट थ्री में, और आप इसको रिवाइज करें बढ़िया तरीके से, क्योंकि स्कूल में से इसका होमवर्क आएगा और आपकी एग्जाम भी हो सकती है गूगल फॉर्म में, प्लस रिटर्न एग्जाम हो सकती है, और अभी आपकी जो एग्जाम चल रही है उस पर भी आप कॉन्सेंट्रेट करें, बढ़िया तरीके से लिखें, और जो है हेल्दी रहे, सेफ रहे। थैंक यू वेरी मच।